हे गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, मैंने आज देखे हैं आप i20 स्पोर्ट्स लिए। मैंने एक छोटा सा वीडियो बनाया था। मैंने सोचा मैं अपने फ्रेंड से यूट्यूब चैनल पे अपने व्यूअर से शेयर कर दूँ। तो आप मुझे कमेंट में बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को मत भूलें। और आने वाले टाइम में मैं आपको कुछ अच्छी वीडियो देता रहूँगा देखने के लिए, लाइक इस i20 स्पोर्ट्स के रिलेटेड भी कि ये कंफर्ट कैसी है, तो ये चलने में कैसी है, आफ्टर ड्राइव में इसको आपको प्रॉपर्ली बताता हूँ। मेरे चैनल को देखते रहें, लाइक शेयर ज़रूर करते रहें। साथ में लड़की डालेंगे, देखें आप मुझे कैसा बाहर वायर निकल रही है। कमेंट ज़रूर करें और प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्लीज़ प्रेस करें। मैंने सोचा मेरा कुछ खुशी का लम्हा था ये, तो मैं आपसे शेयर कर दूँ। ये मेरी फर्स्ट कार है, न्यू फर्स्ट कार i20 स्पोर्ट्स। आगे देखिए, आगे देखिए, आगे देखिए, आगे देखिए। Thanks for watch my video, friends. Take care. See you again later.